दोस्तों, कल मैंने गाड़ी खरीदी और उसी दिन एक चोर मेरी गाड़ी चुरा लिया। मुझे लगता है कि इन सब गाड़ियों में से ही मेरी गाड़ी कोई चोर ले जा रहा है। यही मेरी गाड़ी है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा उसे देखकर इग्नोर मत करना। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटा जाते जाते कमेंट में जय सरस्वती माँ लिख। मेरी गाड़ी का तो फालूदा बना दिया।